है। कई रिसर्च में भी पाया गया है कि मछली के तेल में जो DHA पाया जाता है, ओमेगा 3 फैटी एसिड पाया जाता है, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। ये आपके दिमाग और नर्वस सिस्टम को अच्छा रखता है। खास करके बच्चों को ये ज़रूर खिलानी चाहिए। अगर आपके बच्चे की उम्र 8 साल से ज़्यादा है तो उन्हें उनकी डाइट में मछली को ज़रूर ऐड करें। ये उनके दिमाग के विकास में बहुत फ़ायदा देती है। दोस्तों, मछली आपका मोटापा कम करने में भी फ़ायदा देती है, क्योंकि मोटापा कम करने के लिए आपको क्लीन प्रोटीन चाहिए जो कि हमें मछली से मिलती है। अगर आप कोई अच्छी मछली खाते हैं जैसे कि